खजूर अपने अनगिनत फायदों के लिए तो जाना ही जाता है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि खजूर की कम से कम 30 अलग किस्म की वैरायटी होती है। जी हाँ, खजूर का सेवन अलग अलग तरह से किया जा सकता है और खजूर में मौजूद पोषक तत्व शरीर के लिए बहुत ही ज्यादा लाभदायक है, खास करके सर्दियों के मौसम में। तो क्यों सेवन करना चाहिए खजूर का ठंड के मौसम में, जानने के लिए देखिए ये वीडियो। Helps in treating cold and cough. आयरन, मिनरल, कैल्शियम, एमिनो एसिड, फास्फोरस और विटामिन से भरपूर खजूर सर्दी में गर्माहट पैदा करता है और साथ ही अगर ठंड में सर्दी जुकाम की समस्या सताने लगती है तो 2-3 खजूर, काली मिर्च और इलायची को पानी में उबाल लें। इस पानी को सोने से पहले पी लें। खांसी जुकाम जैसी बीमारियों से राहत दिलाने में ज़रूर मदद करेगा। इम्प्रूव्स डाइजेशन। खजूर के जाने माने फायदों में से एक ज़बरदस्त फायदा है पाचन शक्ति को बढ़ाना। इनटेक ऑफ खजूर डाइजेशन प्रोसेस को स्मूथ करता है, साथ ही एसिडिटी की समस्या से लड़ने में भी मदद करता है। इम्प्रूव्स बोन स्ट्रेंथ। शरीर की शक्ति के साथ साथ खजूर हड्डियों को मजबूत करने में भी मदद करता है। खजूर में कॉपर और मैग्नीशियम पाया जाता है जो हड्डियों को मजबूत बनाता है। स्ट्रेंथन्स नर्वस सिस्टम। खजूर में मौजूद पोटेशियम और सोडियम नर्वस सिस्टम के फंक्शन को इम्प्रूव करता है और खजूर का सेवन शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा भी नियंत्रित रखने में मदद करता है और साथ ही हार्ट की हेल्थ भी इम्प्रूव करता है। हेल्प्स इन डीलिंग विद एज़मा। एस्मा जैसी बीमारियों से लड़ने में भी मदद करता है ये वंडर फूड खजूर। अस्थमा से पीड़ित मरीजों को सर्दियों के मौसम में सांस संबंधी कई समस्याएं होती हैं। ऐसे में रोजाना सुबह और शाम 2 से 3 खजूर खाने से अस्थमा के मरीजों को आराम मिलता है। इम्प्रूव स्किन क्वालिटी। शरीर के साथ साथ खजूर त्वचा के लिए भी बेहद फायदेमंद है। खजूर में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज होती हैं और साथ ही ये स्किन को जरूरी पोषक तत्व देता है और स्किन को हेल्दी बनाता है। Well, I hope this helps। तो आज ही खजूर को अपनी डाइट में शामिल कर लें। कम से कम 2 से 3 खजूर रोज खाएं। Don't forget to like, share and comment on this video and don't forget to subscribe to our channel for more such interesting content. Stay healthy, stay safe.